अपन बात करते हैं लवंगादी बूटी। लवंगादी बूटी आयुर्वेद में खांसी के वेग को कम करने के लिए, जैसे बार बार खांसी हो रही हो, परेशान हो रहे हो, तो उसको लवंगादी बूटी को मुंह में रखने चूसते रहने से खांसी का वेग कम होता है। बार बार खांसी आ रही है वो थोड़ी कम हो जाती है। इसमें लौंग, काली मिर्च, बहेड़ा, खदीर सार कत्ता, खदीर का कत्ता और बबूल, देसी बबूल की छाल के कषाय की भावना दी जाती है इसमें। और इसमें लौंग, काली मिर्च, बेड़ा, तीन मुख्य ये घटक जरूर डलते हैं। और तीनों की मैं आपको अलग अलग दिखा देता हूँ कौन क्या काम करता है। जो लौंग के बारे में आप सब जानते हैं, लेकिन लौंग का उपयोग शरीर में क्या होता है मैं आपको दिखाऊं। शरीर में एंटीऑक्सीडेंट और फ्री रेडिकल्स के बीच असंतुलन पैदा होता है, उसको ये कम करता है, ताकि आपस में वो घबराहट वगैरह असंतुलन नहीं हो। गले में सूक्ष्म जीवों को ये गले में ही नष्ट करके उनको आगे बढ़ने से रोकता है लौंग। और काली मिर्च के बारे में बता दूँ, ये शरीर में गले में शरीर में दर्द कम करती है, श्वसन, घबराहट और खांसी और सीने में जकड़न जैसे अस्थमा के लक्षणों को कम करती हैं और उनको वहीं रोकने में मदद करती है, ताकि इन्फेक्शन अंदर तक गले से अंदर ना जाए। शरीर के तापमान को कम करने में काली मिर्च मदद करती है और पाचन में सुधार करती है। अपन ने भोजन खा लिया, उसको अवशोषण या सोखने में इसका सपोर्ट मिलता है शरीर को। और बहेड़ा ये दस्त रोग में भी काम आता है, उससे देख इसको ले सकते हैं। और प्रतिरोधक, अपने शरीर की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है और उसकी कोई प्रणाली होती है शरीर में, जो रोग प्रतिरोधक प्रणाली कहते हैं उसको, प्रतिरक्षा प्रणाली, तो वो उसको ये उसको मैनेज करता है, ताकि शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छे सुचारू रूप से काम करे। ये शरीर में बैक्टीरिया उनको खत्म करने में सहयोग करता है। और इसको मात्रा में बता दूं, खाने के बाद लेनी चाहिए और 2 टैबलेट गुनगुने पानी के साथ दिन में 2 बार 3 बार अपन इसको ले सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा इसको चूसने में उपयोग किया जाता है, लेने में अपन डायरेक्ट ले भी सकते हैं, लेकिन जितना अपन इसको चूसते रहेंगे उतना गले में जो भी कीटाणु होगा सारा ये तीनों मिलके उस कीटाणु को वहीं बढ़ा खत्म करती हैं और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है। साथ साथ गले में इन्फेक्शन को नीचे शरीर के अंदर जाने से रोकती है। और लवंगादी बूटी मैं आपको दिखा रहा हूँ आगे, आप देखो और इसको यूज कर सकते हैं। और ये भी आपको आयुर्वेद हॉस्पिटल में कहीं पे भी जाओगे निःशुल्क मिलेगी, और आप भी ले सकते हो, अपने परिवार को दे सकते हो, दोस्तों को खिलाओ। और खांसी जुकाम अगर आप हल्का फुल्का गला खराब है तो भी आप इस गोली को चूस सकते हो और अच्छा रिजल्ट है इसका। और धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।